हेलो गाइस, कैसे आप सब लोग। उम्मीद करता बच्चे होंगे। काफ़ी बार ऐसा होता है कि हमारे फ्रिज का कंप्रेशर बार बार ख़राब हो रहा होता है, तो हमें मालूम करना होता है कि हमारे हमारे फ्रिज का कंप्रेशर जो ख़राब हो रहा है वो किस वजह से हो रहा है। अगर बात करें तो वो सारी चीज़ें चेक कर चुके होते हैं, यानी कि उनकी उनकी उनके रिले वगैरह भी सही होती है, ओवरलोड भी सही होती है और उनकी बिजली वगैरह भी सही आ रही होती है। हाँ, एक चीज़ होती है कि बिजली बीच बीच में फ्लक्चुएट करती है, यानी कि कभी कम हो जाती है, कभी ज़्यादा हो जाती है, बहुत अधिक हो जाती है। तो उनको अपनी सबसे पहले वोल्टेज को मेंटेन करना चाहिए। वोल्टेज को मेंटेन करने के लिए वो वोल्टेज स्टेबलाइजर का इस्तेमाल कर सकते हैं और आप कंपनी का ले सकते हैं। आपके सामने वी गार्ड अच्छा ऑप्शन रहता है। धन्यवाद।